Assalamu alaikum, dear students. This is Mohsin Sheikh, and today we have our lecture number 4, past simple, or you may say indefinite, and past continuous. Yes, till now we have covered present simple, present continuous, present perfect, and present perfect continuous. Now today we have other two tenses, and these are past simple and past continuous. Let's begin. You know very well, very first we have usually structure of the tense, because this is for beginners, for new learners. So pay attention, the picture is visible on the screen. Affirmative, subject plus simple past or V2. We may say V2 or second form of verb. In past tenses, we use second form of verb plus object. Example, he played football. Simply, see in negative, subject plus did plus not plus V1. Plus object. Now see in negative and in interrogative, the second form of verb becomes the first form. It's a grammatical rule. So now played became into play. He did not play football. See in interrogative and question, did plus subject plus base form. You may say first form V1 or base form plus object. Did he play football? So now see, these are three tenses written: affirmative, negative, interrogative. So this was all about structure, how to create, how to set a simple present tense. Move ahead. Yes, very important thing. Now see the uses of this tense. Very first, I'm reading a statement. It indicates that an activity began and ended at a particular time in the past. I have written in brackets a few words. I'm reading ago, yesterday, last, या ईयर, कोई भी साल का नाम. आई एम एक्सप्लेनिंग स्टेटमेंट. कोई ऐसा एक्शन जो शुरू हुआ और खत्म हुआ एक माजी के किसी मखसूस टाइम में. वो टाइम कौन से हैं? टाइम मार्कर्स अगो, यस्टरडे, लास्ट या कोई भी साल का नाम. इन वर्ड्स से आप पता कर सकते हैं, आइडेंटिफाई कर सकते हैं ये पास्ट सिंपल टेंस है और कोई नहीं है. I'm reading examples. Number one, I went to school yesterday. मैं कल स्कूल गया था या गया. Number two, he bought a new car on 15 May 2019. You see, on 15 May 2019 shows the particular date and time, and it happened. Past की है, माजी की, और specific date, महीना भी show है, तो ये past tense है, past perfect नहीं है. Students make mistakes in these things. Number three, I did not sleep well last night. Last night again, specific particular time of past. मैं नहीं सो सका कल रात. Number four, I received his letter a week ago. एक हफ्ता पहले मैंने उसका खत रिसीव किया. Again ago, time marker, past simple है ये भी. Number five, I left my job last year. Again this is past simple. And the last one is William Shakespeare died in 1616. Again साल का नाम, specific past कोई भी हो सकता है. 2015, 2018, 2020. So these things show that these tenses are past simple. जब भी ago, yesterday, last, year, कोई भी साल का नाम use करें तो past simple होता है. Sometimes speaking में हम इन time markers के बिना भी use करते tenses. I already told you that speaking language is totally different from writing. So here we are not discussing about spoken language. Here we are discussing about written language, academic language, where you have to be very careful for rules and regulations. So keep these things in your mind. This is the rule number one. Now moving ahead. Rule number two. Reading the statement. Number two. When we have past indefinite tense in both clauses. Clauses means sentences, you may say. We will discuss later. The action in the when clause happens first. Jis sentence ke saath when laga hoga, wo sentence pehle hota hai. Here many students make mistakes when they say both actions happened simultaneously. नहीं, when वाला clause वाला action पहले होता है. कैसे? देखिए, I have written a few examples for your understanding. Number one, I stood under a tree when it began to rain. मैं दरख्त के नीचे खड़ा हो गया जब बारिश शुरू होना शुरू हुई. When it began to tree नहीं है यहाँ पर rain है. Mistake हो गई है मुझसे, यहाँ पर rain आएगा, आप rain कर दीजिएगा. Thanks. फर्स्ट एक्शन, इट बिगेन टू रेन. पहले क्या हुई? बारिश हुई. यहाँ पर रेन हुआ है, वहां पर मिस्टेक हो गई है. इट बिगेन टू रेन, पहले क्या होती है? बारिश होती है, वेन वाला एक्शन. देन सेकंड एक्शन, आई स्टूड अंडर अ ट्री.
वो क्या करता है, दरख्त के नीचे खड़ा हो जाता है. नंबर सेकंड, व्हेन ही हर्ड अ स्ट्रेंज नॉइज शी गॉट अप टू इन्वेस्टिगेट. सी नाउ व्हिच एक्शन हैपेंड फर्स्ट, ही हर्ड अ नॉइज. फर्स्ट एक्शन, हर्ड अ नॉइज, उसने पहले आवाज सुनी कोई अजीब. देन शी गॉट अप टू इन्वेस्टिगेट, और फिर वो अलर्ट हो गई, खड़ी हो गई जांच करने के लिए. नंबर थर्ड, व्हेन शी अराइव्ड वी हैड डिनर. हैड सेकंड फॉर्म में हम एट भी यूज कर सकते हैं, ए टी ई, हम हैड भी करते हैं. हैव का सेकंड फॉर्म हैड, मतलब हमने खाना खाया. व्हेन शी अराइव्ड वी हैड डिनर, जब वो आई हमने डिनर किया. फर्स्ट एक्शन कौन सा हुआ, पहले वो अराइव, पहले वो पहुंची. व्हेन शी अराइव्ड, दिस वॉज द फर्स्ट एक्शन. एंड देन वी हैड डिनर, दिस वॉज द सेकंड. नंबर लास्ट, व्हेन आई रंग द बेल इट प्लेड म्यूजिक. अब आप सिंपली बताएं, क्या बेल बजाने से पहले म्यूजिक बजती है क्या? नहीं. इट इज स्टूपिडिटी जब कोई ये कहेगा कि बेल बजाने से पहले म्यूजिक बजी. नहीं, पहले एक्शन होता है कौन सा, व्हेन वाला. व्हेन आई रंग द बेल, सो फर्स्ट एक्शन आई रंग द बेल, जब उसने बेल बजाई, इट प्लेड म्यूजिक, तो उसके बाद म्यूजिक बजी, कोई भी होती है. सो दीस थिंग्स शो व्हेन यू हैव पास्ट इनडेफिनेट टेंस इन बोथ साइड्स, देन हाउ कैन यू नो व्हिच एक्शन हैपेंस फर्स्ट. सिंपली व्हेन यू सी व्हेन क्लॉज, व्हेन, जिसके सेंटेंस के साथ व्हेन लगा होता है वो एक्शन पहले होता है थोड़ा, तो ये चीज नजर में रखिएगा. मूविंग अहेड, यस, नाउ पास्ट कंटिन्यूअस टेंस. फर्स्ट ऑफ ऑल स्ट्रक्चर, द पिक्चर इज विजिबल ऑन योर स्क्रीन. सी अफर्मेटिव, सब्जेक्ट प्लस वाज वर्ब प्लस वी आई एन जी, और फोर्थ फॉर्म, यू नो ऑलरेडी वी कवर्ड प्रेजेंट कंटिन्यूअस, वी स्टडीड देयर फोर्थ फॉर्म. नेगेटिव, सब्जेक्ट प्लस वाज वर्ब प्लस नॉट प्लस फोर्थ फॉर्म. इंटरोगेटिव, वाज वर्ब प्लस सब्जेक्ट प्लस फोर्थ फॉर्म और आई एन जी. सेंटेंसेज, एग्जाम्पल सेंटेंसेज आर रिटन, शी वॉज कुकिंग ऑल मॉर्निंग. नेगेटिव, शी वॉज नॉट स्लीपिंग. व्हेन ही केम होम, व्हेन ही केम होम को आप फिलहाल साइड में रखें, फिलहाल आप फोकस करें, शी वॉज नॉट स्लीपिंग, वो सो नहीं रही थी. इंटरोगेटिव, वॉज शी स्लीपिंग. व्हेन ही केम होम को आप अलग से रख दें, ये एग्जाम्पल मैसेज दिया गया, आप फोकस करें सिर्फ पास्ट कंटिन्यूस पे, हम वो भी पढ़ेंगे आगे. वॉज शी स्लीपिंग प्लस क्वेश्चन मार्क. सिंपली दिस इज द स्ट्रक्चर ऑफ पास्ट कंटिन्यूस, हाउ टू मेक सेपरेट पास्ट कंटिन्यूस टेंस. आई होप यू आर क्लियर. नेक्स्ट, यस, फर्स्ट रूल ऑफ पास्ट कंटिन्यूस टेंस, रीडिंग द डेफिनेशन स्टेटमेंट. इट शोज एन एक्शन गोइंग ऑन एट सम टाइम इन द पास्ट. द टाइम ऑफ एन एक्शन मे और मे नॉट बी मेंशन्ड. नाउ हियर आई मस्ट टेल यू, पास्ट इनडेफिनेट टेंस रेयरली uses separately, individually. Individual, akela past indefinite tense use bahut kam hota hai, bahut 20% or 25%. Jo hamare competitive exams mein, entry test mein, board exams mein jab bhi aata hai, to past continuous ke sath past simple dete hain check karne ke liye, assess karne ke liye. So I have written a few examples how to use separate or individual past continuous tense. So focus on these four examples. At 7 o'clock last night I was studying. कल रात 7 बजे में पढ़ रहा था. Action was going on. Next, were the students swimming yesterday afternoon? क्या students swimming कर रहे थे दोपहर को कल? Number third, they were watching TV all evening. वो शाम से TV देख रहे थे. Number four, what were they doing at 5 o'clock yesterday? वो कल शाम क्या कर रहे थे? So ये टाइम भी शो कर रहे हैं और एक्टिविटी भी बता रहे हैं लॉन्गर एक्शन की. सो इंडिविजुअल हम अगर हमें यूज करना है तो इन टाइम मार्कर्स के साथ यूज करेंगे जैसे मैंने किए. अदरवाइज इंडिविजुअल सेंटेंस कभी भी हम टेस्ट में नहीं देते, हम चेक करते हैं तो पास्ट सिंपल के साथ देते हैं या बोथ साइड्स पास्ट कंटिन्यूस होते हैं. कैसे, वी विल डिस्कस इन नेक्स्ट स्लाइड्स. लेट्स मूव अहेड. यस, वेरी इंपॉर्टेंट रूल, पे अटेंशन. ये बहुत दफा टेस्ट में आ चुका है. रिलेशनशिप बिटवीन पास्ट कंटिन्यूस एंड पास्ट सिंपल. पास्ट कंटिन्यूस का ताल्लुक पास्ट सिंपल के बीच या दोनों का आपस में. रीडिंग स्टेटमेंट, सम टाइम पास्ट कंटिन्यूस एक्शन इज गोइंग ऑन, ऑल ऑफ सडन अनदर एक्शन हैपेंस. पास्ट कंटिन्यूस एक्शन चल रहा है, अचानक को एक एक्शन उसके बीच में होता है. देन द पास्ट कंटिन्यूस एक्शन इज अर्लियर एक्शन एंड इट इज लॉन्गर एक्शन. जाहिर सी बात है, पास्ट कंटिन्यूस पहले वाला एक्शन है और लॉन्गर एक्शन है जो पहले हो रहा है, अभी पूरा नहीं हुआ. द सेकंड एक्शन जो कि बीच में हुआ, बीच में जिसने टांग लड़ाई, इज कॉल्ड पास्ट सिंपल. वो जो सेकंड एक्शन होगा वो पास्ट सिंपल होगा, पास्ट कंटिन्यूस नहीं होगा.
because it is later. Later matlab baad wala, in shorter or chota action. Now how it is possible? See the examples. I was walking down the street when it began to rain. पहले क्या है? I was walking down the street. उसका action क्या है? वो walk कर रहा था गली में, अभी तक चल रहा था. Action was in the middle. It was not finished. अभी तक वो process में ही. उसके बीच में कौन सा action होता है? When it began to rain. जब बारिश होती है. अब पहले वाला action कौन सा है? I was walking down the street. वो बीच गली में चल रहा था. फिर बारिश हुई. I have written below. First action, past continuous. Second, past simple. Next, my brother was watching TV when we arrived. का भाई कंटिन्यूसली टीवी देख रहा था. एक्शन अभी पूरा नहीं हुआ था, चल रहा था. तो दूसरा एक्शन कौन सा हुआ? व्हेन वी अराइव, जब हम पहुंचे. मतलब जब हम पहुंचे वो अभी भी टीवी देख रहा था, वो उसने खत्म एक्शन नहीं किया था. सिंपली सी द डिफरेंस. नंबर लास्ट, इट वॉज रेनिंग वेन वी गॉट अप. बारिश हो रही थी जब वो उठा, मतलब जब वो नींद में था फिर भी हो रही थी, जब वो उठा फिर भी हो रही थी. अर्लियर एक्शन पहले वाला एक्शन, लॉन्गर एक्शन पास्ट कंटिन्यूस होगा, पास्ट सिंपल नहीं होगा. जो इंटरप्ट करता है पास्ट कंटिन्यूस को वो होता है पास्ट सिंपल. उसको बाद वाला एक्शन कहें या सेकंड एक्शन कहें या शॉर्टर एक्शन कहें. सी अदर एग्जाम्पल्स. व्हेन आई वॉज सेटिंग द मल्टीमीडिया सिस्टम इट फेल डाउन एंड ब्रोकन. वेन के साथ भी पास्ट कंटिन्यूस हम लगा देते हैं. आप सिर्फ ये फोकस करें अपने माइंड में पॉइंट के पास्ट कंटिन्यूस पहले वाला एक्शन होता है, अर्लियर होता है, लॉन्गर होता है, पास्ट सिंपल बाद वाला होता है. क्या हुआ? जब वो सेटिंग कर रहा था अपने मल्टीमीडिया सिस्टम, स्पीकर्स लाओ ये डिवाइसेस वगैरह, क्या हुआ? इट फेल डाउन, वो नीचे गिर गए और टूट गए. पहले क्या कर रहा था? वो सेटिंग कर रहा था उनकी, तो वो गिर गए अचानक. फर्स्ट एक्शन पास्ट कंटिन्यूस, सेकंड पास्ट सिंपल. सी अदर एग्जांपल. समटाइम्स वेन हम यूज नहीं करते हैं कंजक्शन, तो कौन सा करते हैं? एज. मैंने एज के साथ भी दिया है. एज, एज इज अ कंजक्शन. बहुत यूजेस हैं इसके यहाँ पर एज अ कंजक्शन हम पढ़ने. एज दे वर क्रॉसिंग द रोड, जैसे ही वो रोड क्रॉस कर रहे थे, अ ट्रक बैडली हिट देम. हिट इज अ सेकंड फॉर्म, सेम रहती है. जैसे ही वो रोड क्रॉस कर रहे थे, ट्रक ने उनको ठीक है टक्कर मार दिया. पहले क्या कर रहे थे? वो रोड क्रॉस कर रहे थे. एक्शन अभी प्रोसेस में था, मिडिल में था, पूरा नहीं हुआ था. दूसरा कौन सा हुआ? सडन पास्ट सिंपल, ट्रक वाला. लास्ट, एज शी वॉज कुकिंग, जब वो खाना, जैसे वो खाना पका रही थी, शी गॉट हर हैंड बर्न, उसने अपना हाथ जला दिया, या उसका हाथ जल गया. मतलब एज शी वॉज कुकिंग, एक्शन वॉज इन मिडिल, वॉज इन प्रोसेस, वॉज इन हैपनिंग, और अनदर एक्शन बिकेम पास्ट सिंपल, दैट इज शी गॉट हर हैंड बर्न. सिंपली बहुत ही आसान रूल है. दो एक्शन जब आपको दिए गए हो, एक पास सिंपल हो, एक पास कंटिन्यूस हो, तो पास सिंपल वाला एक्शन पहले होता है. पास सिंपल के साथ वेन भी लगा होता है, वेन नहीं तो एज भी लगा होता है समटाइम्स. कीप दिस थिंग्स इन योर माइंड. मूविंग अहेड, सेकंड यूज. समटाइम्स पास्ट कंटिन्यूस टेंस इज यूज्ड इन बोथ पार्ट्स ऑफ द सेंटेंस. ये रूल, व्हेन टू एक्शंस आर इन प्रोग्रेस साइमल्टेनियसली. साइमल्टेनियसली मीन एट द सेम टाइम. जब दोनों साइड पास्ट कंटिन्यूस हो फिर क्या होगा? हमने पहले पढ़ा एक पास्ट कंटिन्यूस साइड, दूसरी पास्ट सिंपल. तो आप इजीली रिकॉग्नाइज कर रहे थे पास्ट कंटिन्यूस वाला, सर ने बताया पहले, पास्ट सिंपल वाला बाद में. नाउ इफ वी हैव बोथ साइड्स इन पास्ट कंटिन्यूस देन इट इज क्लियरली रिटन बोथ एक्शंस हैपेंड साइमल्टेनियसली और प्रोग्रेस में, दोनों एक साथ शुरू होते हैं. कैसे? एग्जाम्पल्स, व्हाइल आई वॉज वॉचिंग अ मूवी माई ब्रदर वॉज स्टडिंग इन अदर रूम. व्हाइल के साथ हम यूज करते हैं व्हाइल. दोनों एक्शन साइमल्टेनियसली शो हो रहे हैं. जैसा कि मैं मूवी देख रहा था, मेरा ब्रदर पढ़ाई कर रहा था दूसरे रूम. शी वॉज लिसनिंग टू म्यूजिक वाइल हर मदर वॉज कुकिंग. वो म्यूजिक सुन रही थी, उसकी माँ खाना पका रही थी. नंबर थर्ड, वाइल आई वॉज रीडिंग अ बुक माई सिस्टर वॉज सॉल्विंग इक्वेशंस. मैं किताब पढ़ रहा था, मेरी सिस्टर इक्वेशंस मैथ्स की सॉल्व कर रही थी. ही वॉज कम्प्लीटिंग हर असाइनमेंट वाइल हिज फ्रेंड वॉज रीडिंग न्यूज पेपर. वो अपना असाइनमेंट पूरा कर रहा था और उसका दोस्त न्यूज पेपर पढ़ रहा था. सो वाइल के साथ हम पास्ट कंटिन्यूस प्लस पास्ट कंटिन्यूस शो सेंटेंस बना सकते हैं, जो दोनों एक्शन सेम टाइम में होते हैं. वाइल आप स्टार्टिंग में भी रख सकते हो और सेंटर में भी रख सकते हो, नो मैटर. एंड यू शुड नॉट पुट पंक्चुएशन मार्क. यहाँ पे फर्स्ट में तो पंक्चुएशन आ गई है, मिस्टेक हो गई है, यहाँ पे आप नहीं लगाएंगे. वेन के साथ लगाते हैं हम जब सबऑर्डिनेट क्लॉज आता है, पहले, बाद में नहीं. वो हम पढ़ेंगे आगे. आई विल टेल यू दीज थिंग्स. और यहाँ पे पंक्चुएशन मार्क इरेज कर देना आप. नेक्स्ट. Yes, so this was all about two tenses.
पास्ट सिंपल, पास्ट कंटिन्यूअस। पास्ट सिंपल के भी हमने दो रूल्स पढ़े, पास्ट कंटिन्यूअस भी पढ़ा इंडिविजुअल, और पास्ट कंटिन्यूअस के रिलेशन भी पढ़ा पास्ट सिंपल से। नाउ आई हैव पोस्टेड हियर अ वर्कशीट, फिल इन द ब्लैंक्स विद द करेक्ट फॉर्म पास्ट सिंपल और पास्ट कंटिन्यूअस। देयर आर 10 क्वेश्चंस, रीड द स्टेटमेंट देन डिसाइड योरसेल्फ व्हाट विल यू पुट, पास्ट कंटिन्यूअस और पास्ट सिंपल। स्ट्रक्चर वॉज रिटन इन द स्लाइड्स, आई हैव पेस्टेड pictures, you know the second form, the first form, so now it is up to you. Next, it is your home task. If you have any difficulty, then you may ask in comment box. Next, yes, kindly subscribe my YouTube channel, because I have created for you students, and day by day I will be uploading our grammar topics. Now tomorrow our topic will be on past perfect and past perfect continuous. Allah Hafiz, stay blessed, at home.